नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं गाय के घी से जुड़े कुछ फ़ायदे। गाय का घी बहुत ही शुद्ध और फ़ायदेमंद माना जाता है हमारे शरीर के लिए। इससे कई बीमारियां दूर हो जाती हैं दोस्तों, और ये वज़न कम करने में भी बहुत लाभदायक है। तो आइए आज हम आपको बताते हैं किन किन प्रकार के फ़ायदे हो सकते हैं गाय के घी से। दोस्तों, गाय के घी से एलर्जी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। गाय के घी को नाक में डालने से एलर्जी ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, बेनिफिट नंबर 2, लकवा के उपचार के लिए भी गाय का घी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, अगर आप गाय के घी का सेवन करते हैं तो ऐसी बीमारियां दूर हो जाएंगी। दोस्तों, तीसरा बेनिफिट, गाय के घी के अगर आप थोड़ी सी मिश्री मिलाकर खाएंगे तो इससे नशा मुक्ति का भी बहुत बड़ा समाधान हो सकता है। दोस्तों, बेनिफिट नंबर 4, अगर आपके कान खराब हैं और कानों में दर्द रहता है तो गाय का घी बहुत ही फ़ायदेमंद है। गाय के घी को थोड़ा सा लेकर नाक में डालें, जिससे कि कान का दर्द भी दूर हो जाएगा और आप अच्छे से सुन पाएंगे। दोस्तों, इसी प्रकार अगर आप गाय का घी नाक में डालेंगे तो इससे खुश्की और दिमाग के लिए भी ये बहुत अच्छा है। दोस्तों, गाय के घी से आप माइग्रेन का भी इलाज कर सकते हैं। गाय के घी को थोड़ा सा गर्म करो और एक एक बूंद नाक में डालो हर रात को सोने से पहले, और माइग्रेन का दर्द कुछ ही दिनों में दूर हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप रात को सोते समय बहुत खर्राटे लेते हैं तो इसके लिए भी गाय का घी बहुत ही फ़ायदेमंद है। जैसा कि हमने बताया, गाय के घी को गर्म करके हल्का सा उसके बूंद नाक में डालें, जिससे कि आपकी साइनस की बीमारी भी दूर हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपके नाक से पानी निकलता है और बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं तो भी आप गाय का घी उपयोग करें नाक में डालकर। दोस्तों, अगर आपको सांस नहीं आ रही है तो आप नाक के बजाय मुंह से सांस ले रहे हैं तो भी गाय का घी बहुत ही लाभदायक है। दोस्तों, जिन लोगों को ब्रेन स्ट्रोक आता है, दिमाग में क्लॉट बन जाते हैं, और दोस्तों जैसे ही आप नाक में कुछ बूंदे गाय के घी की डालें, उसको थोड़ी सी लंबी सांस तक लें ताकि वो आपके दिमाग में जा पाए और ये ब्रेन स्ट्रोक की बीमारी को बिल्कुल दूर कर देगा। तो दोस्तों, इन चीज़ों को आप ज़रूर अपनाइए, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।